cracking your knuckles bad? नो नॉट एट ऑल. जॉइंट के बीच में साइनोवियल फ्लूइड है, उसके अंदर नाइट्रोजन गैस है, और ये सब गैसेस पॉप करती हैं. जनरली फ्लूइड के अंदर जो गैसेस हैं, अब आप देखिए, अगर मैं इसको ऐसे लेके जाऊंगा तो ये पॉप नहीं कर रहा. मैं ऐसे लेके जाऊंगा पॉप नहीं कर रहा. अगर ये नॉर्मल एक्टिव रेंज से ज्यादा हम कुछ लेके जा रहे हैं तो पॉप कर रहा है. नॉर्मली में पॉप नहीं कर रहा. यू आर क्रिएटिंग अ एफर्ट और क्रिएटिंग अ प्रेशर टू इट. जॉइंट जो है वो एक्स्ट्रा खींच रहा है. तो जब वो खींच रहा होता है तो जो साइनोवियल फ्लूइड है वो एट द एंड एक टाइम तक वो लेके जाएगा और फिर वो बबल पॉप करता है, जो गैस है, Which is normal. विच इज नॉर्मल. Okay. इट इज फाइन.